Check. Good evening, everyone. Sabko good evening. Please turn to the book of Nehemiah. Nehemiah. The book of Nehemiah, chapter 2. Hum dekhenge dusra adhyay. The book of Nehemiah, chapter 2, verses 3 and verse 10. Hum dekhenge Nehemiah ke dusra adhyay, 3 aur 10 vachan. I'll read verse 3. It's and said unto the king, let the king live forever. Why should not my countenance be sad when the city, the place of my father's sepulchres, lieth waste, and the gates thereof are consumed with fire? So here we see Nehemiah is saying to the king, why should not I be sad because my father's place is lying waste, it's burned down. He's sad about it. यहाँ पे हम देखते हैं कि नहमिया जो है वो राजा से कह रहा है क्यों मैं उदास ना हूँ क्योंकि मेरे जो पुरखों का स्थान है जहाँ पे मेरे पिता लोगों ने निवास किया वो तो पूरा जला पड़ा हुआ है तो उसके बारे में वो बहुत ही उदास है and that place is Jerusalem. He's talking about Jerusalem that it is lying waste and it's burned down. और वो यरूशलेम के बारे में बात कर रहा है कि वो पूरा जल चुका है और वो इस स्थिति में पड़ा and है we see that he's sad about it. हम देखते हैं इसके वजह से वो बहुत ही उदास है and verse 10. और दसवां वचन हम देखेंगे When Sanballat the Horonite and Tobiah the servant the Ammonite heard of it, it grieved them exceedingly that there was come a man to seek the welfare of the children of Israel. So here we see another set of people being sad because someone is trying to build the city Jerusalem. और यहाँ पे हम देखते हैं दूसरे झुंड के जो लोग हैं या जो तीन लोग हैं वो लोग भी उदास हैं और वो उनकी उदासी का कारण ये है कि कोई व्यक्ति आया है उस यरूशलेम के प्रांत को ठीक करने के लिए. So one Nehemiah is sad because the place is burned down and the enemies are sad because someone is coming to build it. एक तरफ हम देखते हैं कि नहमिया उदास है क्योंकि वो जो यरूशलेम का स्थान है वो पूरा जल चुका है खराब हो गया है और उसके शत्रु जो है वो लोग उदास है क्योंकि वो एक आदमी आया है एक व्यक्ति उठा है उस स्थान को ठीक करने के लिए. So what we learn from this is the actions of Nehemiah made the enemy sad. हम देखते हैं कि जो भी नहमाया का जो भी कारण था या जो भी काम वो कर रहा था उसके वजह से उसके शत्रुओं के मुंह पर उदासी आई. Just because one person came forward to build the city, these enemies are grieved and they are very much sad about it. हम देखते हैं क्योंकि एक आदमी आगे आया है इस प्रांत को ठीक करने के लिए उसके कारण उसके शत्रु जो है वो लोग उदास हो गए. So God wants us to be people whose actions and work will make the enemy worried and sad. हम ऐसे परमेश्वर चाहते कि हम ऐसे जन बने जो भी काम हम करें उसके वजह से हमारे शत्रु के मुंह पर भी उदासी हो. Our actions should always be to bless and promote the kingdom of God. जो भी हम काम करते हैं या जिस तरह भी बर्ताव हम करते हैं वो हमेशा परमेश्वर के राज्य के आशीष के लिए होना चाहिए. And this action will definitely make the enemy sad. और ये जो काम हम करते हैं वो वो उस शत्रु को कभी उदास करेगा हमेशा. He was doing the Nehemiah was doing the work which the enemy doesn't want him to do. हम देखते हैं नहमिया उस काम को करने लगा था जो उसके शत्रु चाहते थे वो न करे. That is not the will of the enemy for the enemy does not want Jerusalem to be rebuilt. वो शत्रु नहीं चाहता है कि वो ये यरूशलेम का जो प्रांत है वो ठीक से बने. The like things done contrary in the will of God makes God sad. Same way, things done contrary to the will of enemy will make the enemy sad. जिस तरह परमेश्वर की इच्छा के विरुद्ध हम कोई काम करते हैं, जैसे वो काम परमेश्वर को उदास करता है, उसी तरह शत्रु के इच्छा के खिलाफ जो भी हम करते हैं, वो उस शत्रु को उदास करता है. And we all should feel really joyful when we are making the enemy sad. और हमें बहुत ही आनंद बनाना चाहिए और खुश रहना चाहिए जब हम अपने शत्रु के मुंह पर उदासी को डालते हैं. It's a joyful event for us when the enemy is getting sad because of our actions. और जिस तरह हम काम करते हैं उसको लेकर अगर हमारा जो शत्रु है वो उदास है उसके वजह से हमें खुश रहना चाहिए. So Nehemiah is choosing the work to make the enemy sad. हम देखते हैं कि उस काम का नहमिया जो है वो चुनाव कर रहा है ताकि वो अपने शत्रु को उदास कर सके. So here Nehemiah was we know the background of Nehemiah. He was a dignified officer in the king's palace, but he was choosing to lay down his life to bring joy where there was no joy. हम देखते हैं कि नहमिया का पद ये था कि वो राजा के उस भवन में एक बहुत ही बड़े ऊंचे पद पे था, पर फिर भी वो अपने जान का दावे पे रखने के लिए तैयार है ताकि जिस जगह आनंद ना हो खुशी ना हो उस जगह पर वो खुशी लाने के लिए सोच रहा है. The actions of Nehemiah brought happiness, joy. The place where it was all sad.
जहाँ पे कोई खुशी नहीं थी, हमेशा गम गम था, उस स्थान में नहमिया के काम ने वहाँ पे खुशी लाई. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड our Jerusalem, why it is, why we need to understand the Jerusalem we live in. It can be our house, it can be our church. और हमें जानना चाहिए या देखना चाहिए हमारा यरूशलेम वो हो सकता है हमारा घर हमारी कलिसिया. We need to understand why my Jerusalem is broken down, why my Jerusalem is burned down. और हमें ये सोचना चाहिए कि हमारा जो यरूशलेम है वो क्यों टूट चुका है, टूट के नीचे गिरा है या क्यों जल चुका है. And we should make some actions to come forward to build the Jerusalem which is burned down. और हमें उस जले हुए यरूशलेम को ठीक करने के लिए कुछ काम करना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए. One important thing Nehemiah chose to rebuild Jerusalem is because he loved Jerusalem. हम देखते हैं कि नहमाया जो है वो यरूशलेम प्रांत से प्रेम करता है, इसीलिए उसने फिर से दोबारा उसे खड़ा करने की या फिर से उसे ठीक करने की कोशिश की. He is very he's saying why should my countenance not be sad king, my father's house has become such way and I love that place, that's why I want to go and rebuild it. वो राजा से कह रहा है कि मेरे चेहरे पर उदासी क्यों ना आए, क्योंकि जहां पे मेरे पितरों ने निवास किया है वो तो जगह तो पूरा जल चुका है, वो पूरा खराब हो चुका है और मैं उस जगह से प्रेम करता हूं. Are we sad when our Jerusalem is burned down sometimes? जब हमारा जो यरूशलेम है वो टूट पड़ता है या जला हुआ पड़ा रहता है, क्या हमारे मन में वो उदासी है? When there is some problem in our Jerusalem, are we sad about it? या कोई समस्या है हमारे यरूशलेम में, उसके वजह से क्या हम दुखी है? Or are we trying to repair the situation? Are we trying to build the situation when we see that there is something wrong in our Jerusalem? और कुछ गलत काम हो रहा है हमारे यरूशलेम उस प्रांत में, क्या हम कोशिश करते हैं उस काम को ठीक करने के लिए? You will build, you will work for your Jerusalem only if you love your Jerusalem. जब हम अपने यरूशलेम से प्रेम करते हैं तभी उसे ठीक करने की या उसे फिर से मनाने की खड़ा करने की कोशिश हम करेंगे. Nehemiah loved his Jerusalem, so he was willing to leave a comfortable place to come to a desolate place and to make it comfortable. नहमिया उस यरूशलेम से प्रेम करता था, इसीलिए उसने अपने पद को छोड़कर, उस अपने ऐशोआराम की जिंदगी को छोड़कर वहां पे आके उस प्रांत को ठीक करने की वो चाहत रखता था. In chapter 1 if you read, he is weeping when the people came and told him about the situation in Jerusalem. He is weeping, he is praying, he is fasting to God and asking what can I do for Jerusalem. हम देखते हैं कि पहले अध्याय में जब हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलता है जब लोग आके उसे ये खबर देते हैं कि यरूशलेम की हालत इस दशा में है, तो वो रोता है, परमेश्वर से प्रार्थना करता है, उपवास करता है और बोलता है कि मैं क्या करूं यरूशलेम को ठीक करने के लिए. He is not saying let them do whatever they want, I am having a comfortable place, why should I leave my comfort. He is not thinking about himself, he is thinking about his Jerusalem. वो खुद के बारे में नहीं सोच रहा है पर यरूशलेम के बारे में सोच रहा है. वो ये नहीं सोच रहा है कि उन्हें जैसे अपनी जिंदगी बितानी है बिताने दो, पर मैं तो ऐशो आराम में हूँ, मुझे वो काफी है. नहमाया मेड अ डिसीजन टू लीव हिज कंफर्ट टू मेक अदर टू ब्रिंग जॉय इन अदर पीपल्स लाइफ. हम देखते हैं कि नहमाया ने अपने सुख के पद को छोड़ा, उस जगह से वो निकल आया बाहर ताकि वो वहां पे आनंद ला सके. एंड ऑल दिस वॉज डन थ्रू द हेल्प ऑफ गॉड. और ये सब यही लिए इसीलिए मुमकिन हुआ ताकि वो परमेश्वर की मदद से ही मुमकिन हुआ. नहमाया did not build the Jerusalem on his own ability or on his strength. हम देखते हैं कि नहमिया ने उस यरूशलेम प्रांत को फिर से इसीलिए अपने खुद के बलबूते पे नहीं बनाया. As you read the book of Nehemiah, every time the enemy came, he used to pray to God immediately. हम देखते हैं कि नहमिया के पूरे पुस्तक को अगर हम पढ़ेंगे, जब भी वो यरूशलेम में था और शत्रु ने उसके ऊपर हमला करने की कोशिश की, वो प्रार्थना करने लगा. He used to ask help from heaven so that he can be able to finish the work. वो स्वर्ग से मदद मांगता था ताकि यहाँ पे जो काम है वो पूरा कर सके. So the purpose of our enemy is to turn our comforts into discomforts, our joy into sorrow. हम देखते हैं कि ये जो शत्रु है हमारे सुख को हटाना चाहता है, हमारे आनंद को माथम में बदलना चाहता है. But when the enemy sees that there is someone who is wanting to reverse the situation, he will be sad and we have to make him sad. हम देखते हैं कि जब हमारे शत्रु को पता चलता है कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो इस परिस्थिति को ठीक करना चाहता है, वो उससे उदास हो जाता है और हमें उसे उदास करना है. The first thing we said was Nehemiah took help from God to build the Jerusalem, and also there were some righteous people who were helping Nehemiah. हम देखते हैं कि जैसे हमने कहा था कि पहले नहमाया ने परमेश्वर से स्वर्ग से मदद ली उस काम को पूरा करने के लिए, और दूसरी मदद उसने उन लोगों के लिए जो अपने जीवन में धार्मिक थे. Enemy gets upset when you mix with God and come forward to work for Jerusalem. जब यरूशलेम के लिए हम परमेश्वर के साथ मिलकर काम करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो हमारा जो शत्रु है वो उदास रहता है. Nehemiah was willingly wanting to participate in the
plan of God to build Jerusalem. हम देखते हैं कि परमेश्वर की उस प्रक्रिया या उस सोच की उस यरूशलेम को फिर से उन्हें खड़ा करना है उस सोच में नहमया आगे बढ़ता रहा. God knew, Nehemiah knew that God always wants the welfare of His people, so he submitted to the will of God and chose to bring welfare to his people. हम देखते हैं कि नहमया ये जानता है कि परमेश्वर चाहते हैं उसके जो लोग हैं वो हमेशा खुश रहे अच्छे रहे और इसीलिए उसने ये काम करने की भी ये हिम्मत ली. So we should also be people who are knowing that God wants the welfare of Jerusalem, God wants the citizens of Jerusalem to be well, so we have to be like the Nehemiah to come forward and make the enemy sad. इसीलिए हमें भी वैसे जन बनना चाहिए जो जानते हो कि परमेश्वर अपने लोगों की भलाई चाहता है और लोगों की भलाई करने के लिए परमेश्वर की उस सोच में या इच्छा में हमें भी आगे बढ़ना चाहिए. Sometimes in a game, any game, you see if one player is playing, the opposite team gets worried. हम देखते हैं कि किसी भी खेल में भी हो एक व्यक्ति एक खिलाड़ी जब खेलता है तो उसके आगे जो दूसरा उसके विरुद्ध जो जो भी खिलाड़ी है या जो भी टीम है वो दुखित होते हैं. One specific player, if he enters the ground, the whole team is troubled. हम देखते हैं कि इस टीम से अगर एक एक खास खिलाड़ी उस मैदान में आता है तो दूसरी जो टीम है या दूसरा जो झुंड है उनको चिंता होने लगती है. One specific player for the is needed for the welfare of the team and one specific player is needed for the downfall of the enemy's team. हम देखते हैं कि एक खास खिलाड़ी की जरूरत है ताकि वो अपने टीम के लिए अपने झुंड के लिए वो बला कर सके और उसी तरह उस अपने शत्रु को भी वो मार गिराए. However, the support of the team players also is needed. वो किसी भी तरह हो वो अकेला तो नहीं कर सकता उसके पूरी लोगों की पूरे टीम की सहायता की जरूरत है. The only player cannot win the game. He needs the team also to play with him. एक अकेला व्यक्ति एक अकेला खिलाड़ी उस पूरे खेल को जीत नहीं सकता उसे अपने पूरे साथियों की मदद भी चाहिए. So we sometimes if we are the special people, we are the special players, we need the help of our team to support us to go forward and help to win the game. कई बार अगर हम उस व्यक्ति के स्थान में है जो एक खास व्यक्ति है तो हमें अपने साथियों की हमारे टीम की भी जरूरत होती है ताकि वो हमें आगे बढ़ा सके. Be the special player in the team to pray, be the special player in the team to edify, be the special player to win souls. हमें खास खिलाड़ी होना चाहिए अपने झुंड में जो प्रार्थना कर सके जो लोगों को प्रोत्साहित कर सके और आत्माओं को वो जीत सके. With the help of the coach and also with the help of the team members. अपने बड़े अधिकारी जो हमें सिखाते हैं उनके मदद के साथ और अपने साथियों के मदद के साथ. And why do we need this team also? If you are a specific player, why do you need the team? अगर तुम एक खास खिलाड़ी हो और अच्छे खिलाड़ी हो तो तुम्हें अपने साथियों की क्या जरूरत? It's obvious that when this player comes into the field, the opposite team is also worried, but they also become extra cautious. पर ये इसीलिए जरूरी है क्योंकि जब ये खास खिलाड़ी मैदान में आता है तो ये जायज है कि दूसरा जो टीम है वो चिंतित होता है और वो बहुत ही हम देखते हैं चौकन्ना हो जाते हैं. All the other players in the opposite team will focus on this one player to stop him go forward. और जिसके विरुद्ध ये खास खिलाड़ी खेल रहा है वो सब एकजुट हो जाते हैं ताकि वो इसको निशाना बना सके. And in this place we need the help of our team members so that they can take care of the other opposite team members and we can play freely. और इस परिस्थिति में हमें अपने साथियों की जरूरत है ताकि वो दूसरी परिस्थितियों को संभाले और हम आगे बढ़ सके. So we are called to be united in Jerusalem to build it. हम देखते हैं कि जब हम इस यरूशलेम को बनाते हैं उसे फिर से खड़ा करते हैं हम सब इकट्ठे बुलाए गए. Yes, like how Pastor Suresh said, we individually also need to pay a price, but we need to be united to build our Jerusalem together. जिस तरह Pastor Suresh ने कहा हमें अपने निजी जीवन से भी कीमत चुकानी पड़ती है पर फिर भी हमें सब लोगों को एकजुट होकर आगे बढ़ना है. A builder takes pain. हम देखते हैं कि एक घर का निर्माण करने वाला वो बिल्डर जो है वो एक बहुत परिश्रम करता है. A builder has to war, he has to face many battles. हम देखते हैं कि उस बिल्डर को बहुत सारे चुनौतियों का सामना करना पड़ता है. Here Nehemiah, if you read, it is very interesting. As I was thinking, they are having weapons in one hand and one hand they are building the wall. हम देखते हैं कि इस पूरे पुस्तक को जब मैं पढ़ रहा था हम देखते हैं कि ये जो नहमाया के लोग है उनके एक हाथ में तो हथियार है और एक हाथ से वो निर्माण कर रहे हैं. They were ready to hurt the enemy anytime. इसका ये मतलब है कि वो तैयार थे अपने अपने दुश्मनों का सामना करने में. So our actions should always make the enemy fear. हम देखते हैं कि हमारा जो काम है या हमारा बर्ताव जो है हमें हमारे शत्रुओं को डराना चाहिए. And it should make him sad that we are entering the playground now. और उसे दुखित भी करना चाहिए कि हम उस मैदान में उतर रहे हैं. Here the enemies were laughing at Nehemiah.
यहाँ पे एक मोड़ ऐसा भी आया जहाँ पे जो शत्रु है वो उन पर हंस रहे थे नहमाया पर. What happened? Finally, they were defeated. पर आखिर में क्या हुआ? वो लोग हार गए. So our actions should make the enemy sad. हमारे जो बर्ताव है या हमारा काम है वो अपने हमारे शत्रु को उसे उदास करना चाहिए. Be a specific player, a special player in the team. And bless your team also. इसीलिए अपने झुंड में अपने साथियों में एक खास व्यक्ति बनो और अपने साथियों को भी आशीष करो. Compliment your team, take help from your team. एक दूसरे की मदद भी करो और उनको प्रोत्साहित भी करो. And that is how we can build the things that are broken. इसी तरह हम टूटे हुए चीजों को फिर से मना सकते हैं. And that was a great victory for Nehemiah and his team that they built the walls. In 52 days. हम देखते हैं कि 52 दिनों में हम देखते हैं कि उसके पूरे साथियों ने मिलकर उस यरूशलेम को फिर से खड़ा किया. So God wants us to be victorious. परमेश्वर चाहते हैं कि हम जयवंत व्यक्ति बने. And for that we need to make the enemy sad always. इसके लिए हमें अपने दुश्मन को हमेशा उदास करना चाहिए. Let him be sad as he sees you enter the battlefield. Just जब तुम मैदान पे आओगे तो तुम्हें देखे तुम्हारे शत्रु को उदास होना पड़ेगा. Don't make God sad. By not entering into the battlefield. उस मैदान में या युद्ध भूमि में बिना आए परमेश्वर को उदास नहीं करना चाहिए. Amen. Amen.